ये रही एक और प्रेरणादायक कहानी जो सच्चे प्रेम और भगवान श्री विष्णु नारायण की कृपा पर आधारित है। भक्ति का सागर, निर्धन मल्लाह मदन। एक नदी के किनारे मदन नाम का एक गरीब मल्लाह नाव चलाने वाला रहता था। मदन की नाव बहुत पुरानी थी और उसमें जगह जगह छेद थे, लेकिन वो अपनी नाव को नारायण की नाव कहता था। वो यात्रियों को नदी पार कराने के बदले जो भी मिलता उससे खुश रहता और हर शाम नदी के किनारे रेत का एक छोटा सा मंदिर बनाकर भगवान की स्तुति करता था। अहंकारी सेनापति और मदन की लाचारी। एक दिन राज्य का अहंकारी सेनापति विक्रमादित्य नदी के किनारे पहुंचा। उसे नदी के दूसरी पार जल्दी जाना था, क्योंकि वहां एक बड़ा उत्सव था। मदन की पुरानी नाव देखकर सेनापति ने उपहास किया। तारांकन, ए मूर्ख, इस टूटी हुई लकड़ी की नाव से तू मुझे पार कराएगा? अगर बीच नदी में नाव डूबी तो तेरा सिर धड़ से अलग कर दूंगा। मदन ने हाथ जोड़कर कहा, तारांकन हुजूर, नाव मेरी है पर खेवनहार मेरा नारायण है। भरोसा रखिए। तूफान और अंतिम परीक्षा। जैसे ही नाव बीच नदी में पहुंची, अचानक भयंकर काला तूफान आ गया। लहरें इतनी ऊंची उठी कि नाव में पानी भरने लगा। सेनापति डर के मारे कांपने लगा और चिल्लाने लगा, तारांकन बचाओ, मेरी सारी दौलत ले लो, बस मुझे बचा लो। मदन बिल्कुल शांत था। वो चप्पू चलाता रहा और आंखें बंद करके नारायण नारायण जपने लगा। अचानक नाव के नीचे एक बहुत बड़ी चमक उठी। सेनापति ने देखा कि एक विशाल सुनहरी मछली मत्स्य अवतार ने उनकी नाव को अपनी पीठ पर थाम लिया है। दिव्य चमत्कार और न्याय। तूफान थम गया और नाव सुरक्षित किनारे पर लग गई। सेनापति जैसे ही बाहर निकला, उसने देखा कि मदन की वो पुरानी लकड़ी की नाव चमकते हुए शुद्ध सोने में बदल चुकी थी। किनारे पर एक तेजस्वी दिव्य पुरुष प्रकट हुए, जिनके 4 हाथों में शंख, चक्र, गदा और पद्म थे। भगवान ने कहा, तारांकन मदन, तेरी नाव के छेद मेरी भक्ति ने भर दिए थे। और विक्रमादित्य, याद रख, पानी में नाव नहीं, इंसान का घमंड डूबता है। सेनापति को अपनी गलती का एहसास हुआ। उसने अपना पद त्याग दिया और अपनी सारी संपत्ति मदन की सेवा में समर्पित कर दी। सुखद अंत। मदन ने उस सोने की नाव को कभी नहीं बेचा। उसने उसे नदी के किनारे एक भव्य मंदिर का हिस्सा बनाया, ताकि दुनिया को पता चले कि विश्वास की नाव कभी नहीं डूबती। वो मल्लाह अब भक्त मदन के नाम से जाना जाने लगा। सीख। जो भगवान के भरोसे अपनी नाव छोड़ देता है, भगवान खुद उसके खेवनहार बन जाते हैं।